अगर आपके पास एलजी कंपनी का फ्रंट लोडर वॉशिंग मशीन है, तो मशीन में ही गर्म पानी करके कपड़े वॉश कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप इधर ध्यान दीजिए। इसमें 2 स्टेप आते हैं एलर्जी केयर। दूसरा बेबी स्टोन केयर। एलर्जी केयर में बीमार व्यक्ति के कपड़े वॉश कर सकते हैं। बच्चे लोगों का कपड़ा वॉश करना है पानी गरम करके, तो बच्चे स्टोन केयर पर लगाकर स्टार्ट कर दें। ऐसी वीडियो देखने के लिए मिश्रा ऐसी मास्टर को सब्सक्राइब